Study the topic is the cuff. Then what is the cuff? So cuff क्या है? Cuff is the protective reflex. Means कोई भी चीज हमारे थ्रोट में जाकर इरिटेशन क्रिएट करती है, मतलब एक ईचिंग से क्रिएट करती है, तो उस पर्टिकुलर चीज को एक्सपेल करने का हम ट्राई करते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, खांसी लेते हैं। ठीक है, लाइक कोई भी फॉरेन पार्टिकल हमारे गले में चला गया, इनहेल कर लिया हमने, तो इनहेल कर लिया तो उसे छीन कर बाहर निकालते हैं। गले में चला गया है, थ्रोट में कोई भी इरिटेंट चला गया है, तो हम बाय डूइंग कफ उसको बाहर निकालने का ट्राई करते हैं। ठीक है, इसके लिए हम क्या करते हैं कि पहले मतलब लंग्स में हवा फील करते हैं। ठीक है, फिर हम फोर्सफुली एक्सपेल करते हैं ताकि जो हमारा इरिटेंट है वो थ्रोट से बाहर निकल जाए। तो दिस इज द प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। नेक्स्ट क्या है, कफ इज द एक्सपल्जन ऑफ द रेस्पिरेटरी सिक्रेशंस एंड द फॉरेन पार्टिकल्स। अब ये रेस्पिरेटरी सिक्रेशंस क्या है, जो गोबलेट सेल्स हैं वो क्या करते हैं कि म्यूकस सिक्रेट करते हैं। ठीक है, तो अगर वो ज्यादा अमाउंट में सिक्रेट हो जाता है तो हम ड्यूरिंग कफ उसको एक्सपेल करने का ट्राई करते हैं। तो दैट इज द एक्सपल्जन ऑफ द रेस्पिरेटरी सिक्रेशन एंड द फॉरेन पार्टिकल्स लाइक बाइक राइडिंग के टाइम या एनी अदर ड्यूरेशन, कोई भी हमारे मतलब कोई भी इंसेक्ट, कोई भी फॉरेन मतलब कोई भी धूल का कण वगैरह हमारे गले में चला जाता है। ठीक है, तो उसको एक्सपेल करने के लिए हम खांसते हैं। दैट इज द फॉरेन पार्टिकल। सो कफ के लिए हम क्या डेफिनेशन यूज करेंगे, इट इज अ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स एंड द एक्सपल्जन ऑफ द रेस्पिरेटरी सिक्रेशन एंड द फॉरेन पार्टिकल्स। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है दैट व्हाई इट अकर्स। अब कफ होगा कैसे, तो कफ कैसे होगा कि जो भी हमारे सेंसरी नर्व्स हैं, सेंसरी सेल्स हैं, एफरेंट नर्व्स हैं, ठीक है, तो यही तो चेक करते हैं ना कि हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर कोई चीज ठीक है या नहीं है। ठीक है, तो इसके लिए क्या होता है कि जो ये सेंसरी नर्व, सेंसरी सेल्स, एफरेंट नर्व्स हो गई, ये स्टिमुलेट होती है। ठीक है, ये स्टिमुलेट होती है क्योंकि ये चेक करती है कि हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या चीज गड़बड़ आ रही है, मतलब क्या चीज ठीक है, क्या चीज नहीं है। तो इसलिए तो ये अकर्स होता है ड्यू टू द स्टिमुलेशन ऑफ द mechano and the chemoreceptors in the throat or the respiratory path and the stretch receptors in the lungs। अब ये जो mechano और chemoreceptors हैं ये हमारे थ्रोट और रेस्पिरेटरी पाथ में प्रेजेंट होते हैं। chemoreceptors क्या होते हैं, जो टॉक्सिन्स और केमिकल्स को सेंस करते हैं, और जो स्ट्रेच रिसेप्टर्स होते हैं लंग्स में, ये सेंस करते हैं कि लंग को कब स्ट्रेच करवाना है ताकि जो ऑक्सीजन है उसकी फीलिंग हो सके और हम बाद में एक्सपेल कर सकें। तो ये स्ट्रेच रिसेप्टर्स का काम होता है। अब ये रिसेप्टर्स क्या होते हैं, रिसेप्टर्स आर द मैक्रोमोलिक्यूल्स आइदर प्रेजेंट ऑन द सरफेस ऑफ द सेल्स और इनसाइड द सेल्स। ठीक है, ये ऐसे सिग्नल मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स को बनाने में मदद करते हैं और बायोलॉजिकल एक्टिविटी को स्टार्ट करते हैं। तो दीज आर द रिसेप्टर्स। अब हम बात करते हैं कफ रिफ्लेक्स की, कि मतलब कैसे हम खांसते हैं, कैसे हमें पता चलता है कि अब हमें इमीडिएटली कैसे खांसी आ जाती है। ठीक है, तो कफ रिफ्लेक्स क्या है, हमारे थ्रोट में हमने अभी पढ़ा कि जो मैकेनो और कीमोरिसेप्टर्स होते हैं ये हमारे थ्रोट और रेस्पिरेटरी पाथ में प्रेजेंट होते हैं, राइट। तो लाइक ये जो थ्रोट है, यहाँ पर कोई भी इरिटेंट आकर हमारे थ्रोट में कोई भी इरिटेंट आ गया है, तो यहाँ पर जो हमारे कीमोरिसेप्टर्स और मैकेनोरिसेप्टर्स प्रेजेंट हैं, ये हमारा इरिटेंट है, ये हमारे कीमो और मैकेनोरिसेप्टर्स प्रेजेंट हैं। अब जो ये कीमो और मैकेनोरिसेप्टर्स है, यहाँ से जो सिग्नल्स हैं वो हमारे ब्रेन में जाएंगे। ठीक है, कफ सेंटर हमारा ब्रेन में कौन सा है, मेडुला ऑब्लिंगेटा। तो यहाँ से जो नर्व्स हैं वो सिग्नल को मेडुला ऑब्लिंगेटा तक लेके जाती है। अब ये कौन सी नर्व होती है, सुपीरियर लैरिंजियल नर्व, जो वैगस नर्व की ब्रांच है, ये मेडुला ऑब्लिंगेटा तक सिग्नल लेके जाएगी। सो दिस इज अवर सुपीरियर लैरिंजियल नर्व। हमारी जो ये सुपीरियर लैरिंजियल नर्व है जो कि वैगस नर्व की ब्रांच है, ये मेडुला ऑब्लिंगेटा तक सिग्नल लेके जाती है। अब यहाँ मेडुला ऑब्लिंगेटा क्या करता है, ये कफ सेंटर को एक्टिवेट करता है। मेडुला ऑब्लिंगेटा जो हमारा कफ सेंटर है ये यहाँ पर अब एक्टिवेट होगा
and then we start coughing through the vagus, phrenic or the intercostal nerves. हमारे पास सिग्नल आता है वापस और फिर हम खांसते हैं. दिस इज द कफ रिफ्लेक्स. सो हम फिर से देखते हैं. कोई भी इरिटेंट हमारे थ्रोट में आकर फंसा है, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे कीमो और मैकेनो रिसेप्टर्स प्रेजेंट है. यहाँ से जो सिग्नल है सुपीरियर लैरिंजियल नर्व जो कि वैगस नर्व की ब्रांच है, ये मेडुला ऑब्लोंगेटा तक लेके जाती है जो कि हमारा कफ सेंटर है. यहाँ से क्या होता है कि कफ सेंटर एक्टिवेट होता है. देन वी स्टार्ट कफिंग थ्रू द वैगस, फ्रेनिक और द इंटरकोस्टल नर्व्स. आगे हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ कफ की. ठीक है, तो मेनली हम 2 टाइप पढ़ते हैं, यूजफुल और यूजलेस. यूजलेस में हमारा नॉन प्रोडक्टिव आता है और यूजफुल में हमारी प्रोडक्टिव कफ आती है. नॉन प्रोडक्टिव मीन्स सूखी खांसी एंड द प्रोडक्टिव इज द मतलब गीली खांसी जिसको हम बोलते हैं. क्यों? क्योंकि ये जो हमारा एयरवे है उसको ड्रेन करने में मदद करती है, मतलब उसको नमी प्रोवाइड करती है. तो दैट्स व्हाई दिस इज द प्रोडक्टिव कफ एंड नॉन प्रोडक्टिव कफ. तो ये हमने कफ के 2 टाइप्स देखे, नॉन प्रोडक्टिव और प्रोडक्टिव. सूखी के बेसिस पे भी हम कफ को 2 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक्यूट एंड द क्रोनिक. So, on basis of duration, number 1 is the acute and number 2 is the chronic. ठीक है, तो जो एक्यूट है ये लेस देन 2 to 3 वीक्स के लिए होती है और जो क्रोनिक कफ है ये मोर देन 3 वीक्स के लिए होती है. जो एक्यूट कफ है इसकी रिकवरी इजी है क्योंकि ये शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए है, लेकिन जो क्रोनिक है ये लंबे टाइम तक, काफी लंबे टाइम तक भी चल सकती है. तो दैट इज द क्रोनिक कफ. नाउ वी सी व्हाट आर द कॉजेस ऑफ द कफ. सो एक्यूट कफ के क्या कॉज हो सकते हैं? जो अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है तो वो एक्यूट कफ को कॉज कर सकता है. अब अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन कौन से हो सकते हैं? अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन कौन से हो सकते हैं? लाइक कोल्ड, साइनस इन्फेक्शन, न्यूमोनिया, वूपिंग कफ. ठीक है, कोल्ड हो गया. साइनस इन्फेक्शंस मीन जो नोज के अपर पार्ट में इन्फेक्शन हो गया. न्यूमोनिया जो लंग्स में वाटरी सब्सटेंस के एक्यूमुलेशन होने से न्यूमोनिया होता है. वूपिंग कफ मतलब कि कंटिन्यूसली हमें खांसी आती है, दैट इज द वूपिंग कफ. ठीक है, तो दीज आर द एक्यूट. ये इन्फेक्शियस है. और नॉन इन्फेक्शियस रीजन कौन से हो सकते हैं? नॉन इन्फेक्शियस कोज में हमारे आते हैं ब्रोंकाइटिस, एम्फाइजेमा, अस्थमा, इन्वायरमेंटल एलर्जेंस. ब्रोंकाइटिस मीन्स जो ब्रोंकियल्स हैं उनकी इन्फ्लेमेशन होना. एम्फाइजेमा मीन्स जो एयरवे सैक है उसका डिस्ट्रक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन होने से वो कफ को ट्रिगर करता है. ठीक है. अस्थमा, दिस इज द लंग डिजीज. एंड इन्वायरमेंटल एलर्जेंस, ये नॉन इन्फेक्शियस कॉजेज ऑफ द एक्यूट कफ. अब हम बात करते हैं क्रोनिक कफ के कॉज की. इसमें आ सकते हैं इन्वायरमेंटल इरिटेंट्स, स्मोकिंग, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, डस्ट पोलन, पैट डेंडर. पैट डेंडर होता है कि जो भी कोई हमारा पालतू है उसके लाइक कोई हेयर फॉलिकल्स वगैरह अगर हमारे थ्रोट में चले जाएं तो. पर्टिकुलर मैटर, इंडस्ट्रियल केमिकल, पल्मोनरी टीबी. एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज द लॉन्ग टर्म यूज ऑफ द एस इनहिबिटर. एस इनहिबिटर का अगर हम लंबे टाइम तक यूज करते हैं तो उससे भी हमें क्रोनिक कफ होने के चांसेस हो सकते हैं. तो दिस वॉज अवर टॉपिक ऑफ कफ. तो अभी मैं इनके नोट्स आपको शेयर कर देती हूँ. थैंक यू.